सिरप से बीमार बच्चों से मिले स्वास्थ्य मंत्री राजेंद्र शुक्ल। नागपुर में अस्पताल में भर्ती बच्चों का हालचाल जाना, डॉक्टरों से बच्चों के इलाज की जानकारी दी। राजेंद्र शुक्ल ने बच्चों के परिजनों से भी मुलाकात की और बताया कि एमपी में आई सिरप की 600 में से 443 बॉटल रिकवर कर ली गई है। पूरी 18 बच्चों की डेथ यही हुई है और सभी बच्चे यहाँ लाए गए थे और उनको बचाने का पूरा प्रयास किया गया था और कुछ जो जिनकी उम्र ज़्यादा थी वो ठीक होके गए हैं, लेकिन आज 2 बच्चे नहीं बचाए जा सके। कल रात में 1 बच्चा और उसके पहले 17 बच्चों की डेथ हो चुकी थी, तो कुल मिला के 20 बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। सर ये बताएं, सिरप को लेकर कुछ गाइडलाइन आप लोगों ने जारी किया, छोटे बच्चों को सिरप दिया जाए न दिया जाए, इन स्थितियों को देखते हुए? इसकी गाइडलाइन ऑलरेडी भारत सरकार ने पहले से ही जारी करके रखी थी कि 4 साल के नीचे के बच्चों को वही कफ सिरप दिया जाए जिसमें ये लेबल लगा होता है कि 4 साल के नीचे के बच्चों को न दिया जाए। लेकिन जो कफ सिरप कोल्ड ड्रिप जो तमिलनाडु के कांचीपुरम में बन के आया,